गुड मॉर्निंग स्टूडेंट, वेलकम टू ज्ञान ज्योति ऑनलाइन क्लासेस। स्टूडेंट, नाउ टुडे वी विल डिस्कस अबाउट द इलेक्ट्रिसिटी एंड सर्किट। सो स्टूडेंट, वी हैव ऑलरेडी लर्न अबाउट द इलेक्ट्रिसिटी, ओके, दैट टाइप्स ऑफ सेल, व्हाट इज सेल एंड बैटरी एंड सर्किट, ओके, दैट वी हैव ऑलरेडी लर्न द क्लोज सर्किट एंड ओपन सर्किट। Okay, student, now in this video we will discuss about that some symbols of electrical components. Okay, so first electrical components and their symbol. Electrical component and their symbol. Okay, student, you have seen in open circuit and closed circuit. Okay, circuit, electric current or circuit. Okay, so student, now we will discuss about the electrical some symbols of electrical components. Okay, so some components like cell. Okay, cell. Okay, student. Cell. The one positive terminal and another negative terminal. So symbol of cell, that is one the positive line, positive terminal and negative terminal. Okay. Next, now we battery. Okay. Battery. Okay, student. So battery. Look like this. Okay, so battery maybe 1, 2, 3. Okay, so 1, 2, 3, that 1 side positive terminal, another side negative terminal. Okay, so positive and negative. Okay, this is battery, symbol of battery. Okay, next, that closed switch. Closed switch. Okay, student. Closed switch. Okay, and third one. Inside the switch. And open. Open switch. Okay, see, open switch. Okay, now we come ball. Okay, ball. Not ball. Ball, that not ball. Ball. Blowing. Ball blowing. Okay. So student, this is the symbol, some symbols of electrical components. Okay. This is the symbol of electrical components. We already used in electrical circuit. Okay, open circuit and closed circuit. Okay, so this is the key, switch, closed key, open key or closed switch. Okay, now we come the domestic circuit. So student, domestic circuit mainly connect the supply of electric power through a main supply, either supported through overhead electrical poles or by underground cables. Okay, so student, the three wires running in our houses.
okay. So first red color wave, and then also a red black color wave and green color wave. Black color wave and also green color wave. Okay student, different color wave, different they are functions. Okay, so say they are function mainly also called the red color wave or leaf wave. Also called the red color wave, leaf wave. Okay, and another types of that black color wave, also known as neutral wave. And the green part, green color, okay, green color also known as arcing. So what is the function of all these waves? Okay, so mainly the red color wave, okay, mainly the red color wave, they refer to as positive terminal. Okay, this is a positive terminal. And the black color, that negative terminal. And earthing, okay, what is earthing? It protects us from shock. Okay, so student, now we come the electric circuit of a torch. Okay. So this is protect us from shock, which is the green color wave or earthing. Okay, now we come the electric circuit of a torch. Okay, student, now we come the electric circuit of torch. Okay, student, in here the structure of torch. Okay, so this is the electric circuit of a torch. Okay, student. In here, look at this part. Okay, we will starting to ending. Okay, so the first the ceiling ring. Okay, water resistance. This is the part that is water resistance, and this is the plastic part. That metal. Okay, metal switch. Okay, so that metal part. Okay, metal switch. Okay, and contact, that this is slide. Okay, this part, that slide switch. Okay, next, that this is the metal. Okay, metal, that spring, metal spring. Okay, so student, in your battery 1 and 2, that connect the battery, and this is the part, terminal part. Okay, of battery, and this is also terminal part of battery. Okay, and this is the lamp compact. Okay, this is the part of lamp compact. Okay, so student, this is the lamp filament. Okay, this is the part of lamp filament. Okay, student, we have already learned about the battery. Okay, the inside the battery, the presence of different type of chemical substance. Okay, and we have already learned about the bulb. Okay, so now we come to the function of torch. Okay, so student, when we press the switch, okay, that the metal switch, then the current that this part attached to the this terminal, okay, this terminal, positive terminal, that the bulb will glow. Okay, so next, that we already told about the positive charge. Okay, always flow the towards the negative end. Okay, so student, I mean to say that positive charge always towards the negative end. Okay, so student,
in here positive charge. So first the spring ring, okay, this spring, that metal spring, that press the one, and that the one number one battery, this is the battery one, and one battery that press the part means two number battery. Okay, so positive charge that flow, and the negative parts, the torch I this connect the this part, okay, this part, this switch part. So both positive and negative charge attach, then bulb will glow. Okay students, यहाँ देखो कि यहाँ जो है, ठीक है, टॉर्च का जो पॉजिटिव चार्ज क्या होता है, ऑलवेज पॉजिटिव से नेगेटिव जाता है, ठीक है. तो नेगेटिव यहाँ जो बैटरी लगा है, ठीक है, बैटरी लगने से यहाँ जो स्विच होता है यहाँ कनेक्ट होगा, तो पॉजिटिव चार्ज फ्लो करता है नेगेटिव की ओर, ठीक है. नेगेटिव की ओर फ्लो करने के बाद ये जो है इसको प्रेस करेगा, ठीक है, ये प्रेस करेगा, ये इसको प्रेस करेगा, और यहाँ जो है लैंप कॉम्पैक्ट, ठीक है, लैंप कॉम्पैक्ट से ये अटैच है, ठीक है, और ये बल्ब विल ग्लो. ओके, सो स्टूडेंट इन हियर ए बी सी, इन हियर थ्री स्ट्रिप, ओके, सो दिस स्ट्रिप दैट प्रेस द ए बी एंड सी. ओके, सो स्टूडेंट नाउ वी कम कंडक्टर्स एंड इंसुलेटर. व्हाट इज कंडक्टर? Okay, so student, conductor. Okay, so this is the circuit of torch. Okay, so sir, electric circuit of a torch. Torch का ये electric circuit. Okay, student. So student, what is conductor? Okay, so conductor always conduct the electricity. Okay, so you can say some of the examples of conductor. Like electric wire, okay, and some of the metals that conduct the electricity. Okay, so student, some material that allow the current, they allow the current to pass through them are called conductor of electricity. Okay, so what is conductor? Material that allow the current. Okay, material that conductor. Okay, so what is conductor? Conductor, okay, materials that allow the current to pass through them are called conductor of electricity. Okay, so conductors of electricity, simply you can say the conductor. Okay, so student, some examples, aluminium, iron, copper. Okay student, कंडक्टर क्या है? देखो, कुछ भी मटेरियल्स जो कि इलेक्ट्रिसिटी अलाउ करे, ठीक है, कुछ भी मटेरियल्स हो, ठीक है, वो मटेरियल क्या करेगा, उससे इलेक्ट्रिसिटी पास करेगा, वही कंडक्टर है. ठीक है स्टूडेंट, इन हियर इंसुलेटर्स, द मटेरियल्स दैट नॉट अलाउ करंट टू पास थ्रू देम आर कॉल्ड इंसुलेटर. ठीक है, इंसुलेटर जो है कि एक मटेरियल्स, ठीक है, वो इलेक्ट्रिसिटी पास नहीं कर रहे हैं, उससे इलेक्ट्रिसिटी पास नहीं हो रहा है, वो क्या हो जाएगा, इंसुलेटर. ओके, इंसुलेटर. सो इंसुलेटर, सम एग्जांपल्स ऑफ इंसुलेटर, फॉर एग्जांपल लाइक माइका, रबर, प्लास्टिक, ग्लास. ओके, ग्लास एंड वुड. ठीक है, तो ये जो है इलेक्ट्रिसिटी जो पास नहीं करेंगे वो इंसुलेटर है, जो इलेक्ट्रिसिटी पास करेंगे वो कंडक्टर है. ओके, लाइक अल्मोनियम, आयरन, कॉपर, इससे इलेक्ट्रिसिटी पास होता है. ठीक है, इलेक्ट्रिक करंट फ्लो कर सकता है और ये इलेक्ट्रिक करंट फ्लो नहीं कर सकता. स्टूडेंट, सो मेटल, ओके, सो व्हाई मेटल कंडक्ट द इलेक्ट्रिसिटी? इलेक्ट्रिसिटी मेटल ही क्यों कंडक्ट करता है, नॉन मेटल क्यों नहीं करता? ठीक है, जो ये जो है नॉन मेटल और जो इंसुलेटर है, ठीक है, ये लोग रबर, प्लास्टिक, ग्लास, वुड, ये इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट क्यों नहीं कर पाते? ठीक है, सो स्टूडेंट, मेटल हैव सम फ्री इलेक्ट्रॉन्स. ओके, मेटल हैव सम फ्री इलेक्ट्रॉन. मेटल में सम क्या होता है, उसमें कुछ फ्री इलेक्ट्रॉन होता है. फ्री इलेक्ट्रॉन क्या करेगा, जब इलेक्ट्रिसिटी पाएगा तो वो फ्लो करता है. ठीक है, जब करंट पास होगा उसमें करंट जाएगा, तो यहाँ जो सपोज दिस इज द सपोज दिस इज आयरन मेटल. ओके, सो इन हियर आयरन हैव सम इलेक्ट्रॉन.
ओके दैट प्रेजेंटली सस्पेंडेड पास्ट। ओके तो देखो यहाँ जो है यहाँ जो है बहुत सारा इलेक्ट्रॉन है, ठीक है। तो इलेक्ट्रॉन क्या करते हैं, जब इलेक्ट्रिसिटी आता है तो ये फ्लो करेगा, ठीक है, एक से दूसरे में, दूसरे में तीसरे से ये फ्लो करेगा, तो इलेक्ट्रिसिटी जाएगा। और नॉन मेटल में क्या होते हैं कि जो इलेक्ट्रॉन होते हैं वो सस्पेंडेड फॉर्म में नहीं होता, ठीक है। ओके स्टूडेंट, सो सम ऑफ द एग्जांपल ऑफ कंडक्टर लाइक कॉपर, आयरन और एल्युमिनियम, और सम ऑफ द नॉन कंडक्टर इंसुलेटर दैट नॉन कंडक्टर माइका, रबर, प्लास्टिक, ग्लास एंड वुड। ओके स्टूडेंट, कैन यू टेल मी ह्यूमन बॉडी कंडक्टर और इंसुलेटर? ओके ह्यूमन बॉडी दैट इज कंडक्टर। ओके ह्यूमन बॉडी से इलेक्ट्रिसिटी पास कर सकता है, ठीक है, तो हम लोग कंडक्टर में आते हैं, ठीक है स्टूडेंट। नाउ वी कम सम सेफ्टी रूल्स ऑफ कंडक्टर। ओके तो सम सेफ्टी रूल्स ऑफ इलेक्ट्रिसिटी, इलेक्ट्रिसिटी से हम कुछ सेफ्टी कैसे सेफ्ट करेंगे, अपने आप को उससे कैसे बचा सकते हैं। ओके स्टूडेंट, तो ओके स्टूडेंट सम सेफ्टी, ओके सो सम सेफ्टी रूल्स फ्रॉम वी कैन प्रिवेंशन द शॉक ऑफ इलेक्ट्रिकल। ओके स्टूडेंट, वी हैव सम सेफ्टी पास, ओके सो सम सेफ्टी रूल्स दैट प्रिवेंट अस फ्रॉम इलेक्ट्रिसिटी। तो यहाँ कुछ सेफ्टी है, ठीक है, जो है जिसे हम फॉलो कर सकते हैं, ठीक है स्टूडेंट। फर्स्ट, इन एनी केस नेवर ट्राई टू एक्सपेरिमेंट विथ इलेक्ट्रिसिटी इन द वेयर एंड सॉकेट, ओके फाउंड इन योर स्कूल एंड होम, ठीक है स्टूडेंट। तो कभी भी इलेक्ट्रिसिटी जो है उसके साथ एक्सपेरिमेंट नहीं करना चाहिए, करंट से एक्सपेरिमेंट नहीं करना चाहिए, क्यों, क्योंकि इलेक्ट्रिक वेयर और सॉकेट जो होते हैं उससे हम कुछ एक्सपेरिमेंट कर लेते हैं, वो नहीं करना चाहिए, क्यों, घर में भी नहीं करना चाहिए और स्कूल में भी नहीं करना चाहिए। नेवर जॉइन द टू टर्मिनल्स ऑफ इलेक्ट्रिक सेल विदाउट कनेक्टिंग देम थ्रू ए स्विच एंड ए डिवाइस लाइक ए बल्ब। सो स्टूडेंट, कभी भी जो पॉजिटिव टर्मिनल है और नेगेटिव टर्मिनल है दोनों को ज्वाइंट नहीं करना चाहिए, और कभी भी दोनों को ज्वाइंट नहीं करना चाहिए और दोनों को बिना स्विच और बल्ब और डिवाइस के बिना उसको दोनों को ज्वाइंट नहीं करना चाहिए, ठीक है। जब ये सब डिवाइस रहेगा, बल्ब रहेगा और स्विच रहेगा, तभी कनेक्ट करेंगे। ओके स्टूडेंट, नंबर थर्ड, नेवर फ्लाई काइट्स नियर एनी काइंड ऑफ ओवरहेड वायर, इट इज वेरी डेंजरस। ओके जब हमें काइट उड़ाना है वहाँ पे वायर नहीं रहना चाहिए, ये बहुत डेंजर है, ठीक है, वहाँ पे हमें काइट नहीं चलाना। ओके स्टूडेंट, नेवर स्टिक फॉर और स्पून इन एनी इलेक्ट्रिकल डिवाइस लाइक टोस्टर, ठीक है। तो जो टोस्टर होते हैं ये इलेक्ट्रिकल डिवाइस है जिसको कि हम हीट क्रिएट करने के लिए टोस्टर यूज करते हैं, ब्रेड के लिए भी यूज करते हैं गर्म करने के लिए, तो ये क्या करता है, हीट क्रिएट करता है। इसमें अगर हम स्टिक डालेंगे आयरन का, एल्युमिनियम का और स्पून चम्मच वगैरह उसमें डालेंगे तो उसमें करंट पास हो सकता है, क्योंकि वो गुड कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी है, कौन सा, स्पून हो या फोर्क हो या स्टिक, ठीक है। सो टोस्टर में नहीं डालना चाहिए, ठीक है स्टूडेंट, उसमें क्या होगा, करंट हमें से पास होगा। नेवर टच एनी इलेक्ट्रिक अप्लायंसेस विद वेट हैंड, ओके मतलब क्या होता है, कोई भी हम कच्चे हाथ में उसको वेट हैंड में नहीं छूना चाहिए, किसको, इलेक्ट्रिक अप्लायंसेस लाइक डिवाइस, अप्लायंसेस मीन्स डिवाइस है जो कि वो हम कह सकते हैं मशीन, ठीक है, और उपकरण। ओके सो बिकॉज वाटर इज गुड कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी, वाटर जो होते हैं इलेक्ट्रिसिटी का गुड कंडक्टर है, ठीक है, तो वाटर में ये इलेक्ट्रिसिटी और करंट जो है वो पास कर सकते हैं। ओके स्टूडेंट, नाउ वी कम दी सम सेफ्टी डिवाइस, ओके लाइक फ्यूज,
fuse and earthing. Okay, so what is fuse? Fuse is the most important safety device, okay, used for protecting the circuit due to short circuit or overloading. जब ओवरलोडिंग हो जाएगा सर्किट में तब वो फ्यूज हम काम आएगा, ठीक है. फ्यूज जो है वो मेंटेन करेगा, ठीक है, करंट को. ओके स्टूडेंट, और ओके सो व्हेन समथिंग गोज रॉन्ग इन ए सर्किट दैट ब्रेकिंग द सप्लाई ऑफ करंट, तो ये क्या करेगा, ब्रेक करेगा करंट को. कौन सा? फ्यूज जो होते हैं, ठीक है, फ्यूज डिवाइस. ओके स्टूडेंट, अर्थिंग. तो अर्थिंग क्या है? अर्थिंग वेयर विथ ग्रीन इंसुलेशन. सो स्टूडेंट, आई ऑलरेडी टोल्ड यू अबाउट द ग्रीन कलर, ग्रीन कलर वेयर, ठीक है. मैं ग्रीन कलर वेयर बताया था अभी. तो उसमें क्या होता है, वो अर्थिंग के लिए होते हैं. और अर्थिंग जो होते हैं वो क्या है कि वो सेफ्टी, उसे हम सेफ्टी रह सकते हैं. कैसे? कि कुछ भी डिवाइस या मशीन में अगर करंट पास होते हैं, ठीक है, तो मेटल से हमारे बॉडी में पास नहीं होगा, वो सीधा नीचे चला जाएगा. अर्थिंग जो यूज करते हैं, ठीक है, अर्थिंग वेयर. सो स्टूडेंट, सेफ्टी मेजर टू एंश्योर दैट एनी लिंकेज ऑफ करंट टू एन अप्लायंसेस. ओके, सो जो मशीन में जो करंट रहेगा वो हमें मेटल से पास नहीं होगा. अगर अर्थिंग रहेगा तो वो सीधा अर्थ के अंदर करंट जो है वो नीचे जाएगा, ठीक है. सो ये हमें सेफ्टी रखेगा और हमें करंट लगने से बचा, ठीक है स्टूडेंट. सो दिस इज योर इलेक्ट्रिसिटी एंड सर्किट. ओके, दैट कंप्लीट. ओके स्टूडेंट, सो नेक्स्ट वी विल लर्न द नेक्स्ट चैप्टर. ओके सो स्टूडेंट, थैंक यू, हैव अ नाइस डे.